all to the second edition of Earning City Literature Festival organized by SGR Knowledge Foundation. I am Muskan Bhate, anchor for this session, and the topic for this session is Marathi Industry Post-COVID-19. The speaker for the session is Kanchan Adhikari Ma'am. Kanchan Adhikari Ma'am has been involved in the creative media for over 2 decades. Her career as a producer and director of TV show as well as Marathi films is worthy of praise. As a directorial debut, she undertook Shri Adhikari Brothers Television Network Limited Marathi serial, Damini. Damini created history by making a mark as the first Marathi daily soap which completed 1500 episodes. It achieved the highest rating points on Doordarshan Regional Network and has retained the top slot ever since. She has directed more than 5000 episodes and is the only woman in the media industry who has conceived and directed 11 new programs for new channel Me Marathi, in which Me Marathi channel has won the Pro Max Gold Award for the best channel. We welcome you, ma'am. Thank you. We have Mr. Sanjay Pratap Jog with us as the moderator for this session. Sanjay Pratap Jog sir has a strong experience in the arena of marketing new concepts and products. He has effectively set up new branches and made them perform in short period of time. Sanjay sir has commended and recognized on numerous occasions for delivering positive results. He has carved out a niche for the company's products and developed strong client relationships. Now, I would like to hand over this session to you, Sanjay sir. Thank you very much. Orange City Literature Festival. Can you hear me loud and clear? Yeah. Welcome everybody. Orange City Literature Festival is on. This is the second day. And I have the privilege to moderate one of my favorite stars, who is a producer, an actor, a director, an anchor, a newsreader, a writer, a social worker. So many things that she does at one time. And it's a real honor to, you know, moderate her, talk with her. And I'm sure that all the listeners here would really enjoy her experiences and what all she has gone through, what are her good and bad experiences and everything. So I welcome Kanchanji, you to the Orange City Literature Festival. Thank you. Thank you so much, Sanjay. And Orange City Literature Festival ke sare darshakon ko mera hardik namaste. Yeah. Okay. Kanchanji, the first question that I would like to ask you, you are there in the industry, the film industry, the Marathi film industry, the Hindi film industry for the past almost 2 decades now. Yeah, than 2 decades. Yeah, more than 2 decades. Correct. Yeah. Now, what the first question that I would like to ask you is, what is your experience from the black and white days till the colorful days, and now post COVID? It would be great to listen to you, ma'am. Okay. Thank you. Thank you so much, Sanjay. Now, let's go to the black and white era. Black and white era ki shuruaat hoti hai 1913 mein, jab हरिश्चंद्र की फैक्ट्री हरिश्चंद्रा जी फैक्ट्री का उसका निर्माण हो गया था. दादा साहब फाल्के जी ने सबसे पहले ये फिल्म बनाई थी. 1913 में वो फिल्म उन्होंने लॉन्च की थी एंड दैट वाज द फर्स्ट सिनेमा वेयर इट हैज स्टार्टेड. सो देन ल्यूमेरी ब्रदर्स आए, बहुत सारी चीजें आती गई. लेट्स नॉट गो टू दैट एकदम एरा. वी विल कम बैक टू दिस एरा वेयर वी शांताराम जी हैज टू कवर. एंड वी शांताराम जी ने बहुत सारी ऐसी फिल्में बनाई जिसमें कि आपको पता है कि उस वक्त के एक जो बाहर का सोशल एटमॉस्फेयर था उसके ऊपर उन्होंने ज्यादा स्ट्रेस दिया था. एंड इट वाज लाइक मतलब सोशो इकोनॉमिक इश्यूज पर उन्होंने फिल्में बनाई थी. जैसे आप जानते हो दो आंखें 12 हाथ फिल्म हो या पड़ोसी उनकी फिल्म हो, जैसे मराठी में वो शेजारी करके जानी जाती थी, कुंकू ये पिक्चर थी. उस जमाने में औरतों को फिल्मों में लेके जाना, फिल्में देखने के लिए लेके जाना, ये एक बहुत बुरा ये माना जाता था. लाइक ओनली द मेंस दे हैव गॉट द प्रिविलेज ऑफ गोइंग टू द थिएटर्स. सो उन्होंने खास करके ऐसी भी फिल्में बनाई जैसे संत सखू हो, संत ज्ञानेश्वर हो, संत तुकाराम हो,
लाइक संत तुकाराम हैज गॉट एन ऑस्कर अवार्ड दोस डेज. सो ये फिल्में भी उस वक्त बनाई गई थी जिसकी वजह से कि औरतें जा सके. अब हमें इतना पता नहीं है बट उस जमाने में जनाना शोज हुआ करते थे तो जहां पर सिर्फ औरतें जाकर फिल्में देखा करती थी. सो वहां उस वक्त का जो दौर था वो नॉर्मली ऑफ दिस सिनेमा. उसके साथ साथ इफ वी टॉक अबाउट मराठी फिल्म्स एंड इफ वी कॉन्सेंट्रेट ऑन महाराष्ट्र, सो महाराष्ट्र हैज गॉट अ ग्रेट कल्चर ऑफ संत परंपरा है. यहाँ पर पुवाड़े वगैरह शाहिर साबले जैसे लोग थे जो गांव-गांव जाकर अपने पुवाड़े गण गौलन वो सब सादर करते थे, लोगों के सामने उसका प्रदर्शन करते थे. उस जमाने में बहुत सारे मेले हुआ करते थे, तो मेले के में तंबू थिएटर होता था, टेंट थिएटर. तंबू मीन्स टेंट, टेंट थिएटर होता था. तो टेंट थिएटर में वहां पर फिल्में दिखाई जाती थी क्योंकि उतने सिनेमा हॉल्स नहीं थे उस वक्त. गांव-गांव में, गांव खेड़े में, एकदम से इंटीरियर डीप इंटीरियर पॉकेट्स में थिएटर्स नहीं हुआ करते थे. सो दीज टाइप ऑफ तंबू थिएटर यूज टू बी देयर और वहां पर जा जा के लोग ऐसी सारी फिल्में देखा करते थे. उसी वक्त एक और इंसान जो ये मेले में जो शाहिर साबले के साथ काम करते थे वो थे हमारे ग्रेट दादा कोंडके. और दादा कोंडके एक ऐसे व्यक्ति थे जो खुद लिखते भी थे, जो खुद संगीत भी देते थे, जो खुद एक्ट भी करते थे. आज उन्होंने जितनी भी फिल्में दी है वो सारी उनकी फिल्में मोर देन सिल्वर जुबली हिट्स है. सो इट्स नॉट अ जोक आज एक फिल्म को लाना और आज उसको प्रदर्शित करके लोगों के सामने लाना. यू नो यू आर अ मार्केटिंग पर्सन तो आप जानते हो अगर आप कोई भी एक प्रोडक्ट लेके आते हो चाहे वो किसी भी एक दवाई की ये हो या किसी कोई फेस पाउडर हो, सादी लिपस्टिक हो या मेरा कोई सिनेमा हो, जब तक हम उसकी प्रॉपर एडवर्टाइजमेंट नहीं करते लोगों को ये पता नहीं चलता कि भाई ये एक मार्केट में आया हुआ है और ये एक अच्छा प्रोडक्ट है, एक बार देख इस्तेमाल तो करके देखते हैं, या एक फिल्म आई है जिसे हम जाकर एटलीस्ट देख तो लेते हैं एंड देन दे कैन मेक देयर ओन ओपिनियन. अब ये पत्रकार लोग भी इसमें बहुत कुछ अपना रोल निभाते हैं, कुछ लोग अच्छा भी लिख देते हैं, कुछ लोग नहीं भी लिख देते हैं, बट इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. मायर की साड़ी पिक्चर वॉज अ मेजर हिट. मायर की साड़ी पिक्चर के लिए बहुत बुरे रिव्यूज लिख के आए थे लेकिन मायर की साड़ी ने अपना एक स्थान पा लिया, एक मकाम पा लिया. सो इन शॉर्ट अब देखने जाओ तो वहां का जो सिनेमा था वहां से लेकर के राजा हरिश्चंद्र वॉज द फर्स्ट फिल्म विच वॉज बीन मेड बाय दादा साहेब फाल्के. उसके बाद से पहले तो मूकपट था, साइलेंट सिनेमा था. उसके बाद में जो सिनेमा आया इट वॉज अ टॉकी मूवी. उसके बाद से जो सिनेमा चालू हो गए, मैं बहुत ही फास्ट जा रही हूँ इसमें बिकॉज वी हैव टू कम ऑन द पोस्ट कोविड एरा. तो अब ये है दादा कोंडके जी की फिल्में भी बहुत मेजर हिट होती थी उस वक्त. अपने महाराष्ट्र में तमाशा एक बहुत बड़ा आइटम हुआ करता था. जैसे मैंने कहा आपको मेले हुआ करते थे तो मेलों में तमाशा एक बहुत बड़ी चीज होती थी. एंड एज आई सेड सोशल इकोनॉमिक बैकग्राउंड पर फिल्में बनती थी तो तमाशा के ऊपर फिल्में बनना तो जायज बनता है. तमाशा के ऊपर भी बहुत सारी फिल्में बनती थी. स्लोली स्लोली जाके सचिन पिलगांवकर, महेश कोठारे ऐसे लोगों की उसमें एंट्री हो गई एंड देन दे स्टार्टेड मेकिंग मोस्ट ऑफ द फिल्म्स व्हाटएवर दे हैव मेड वेयर द हिंदी फिल्म्स का रिप्लिका इन मराठी फिल्म्स. जैसे आपने देखा सत्ते पे सत्ता पर उन्होंने अब फिल्म बनाई थी. नवरा माजा नवसाचा वॉज मोस्टली बेस्ड ऑन द बॉम्बे टू गोवा फिल्म. या बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं जो वहां पर बेस्ड थी. महेश का एक अपना ट्रैक था धूमधड़ा का बनाया उसने. बहुत सारी अलग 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 सिनारियो फिल्में बनाई. मैंने 8 फिल्में बनाई हैं जिसमें से कि आपने मोकड़ा श्वास भी देखी होगी, आपने दोगा तीसरा आता सगड़ा विसरा भी देखी होगी, बापरे बाप भी देखी होगी. मुझे आज भी याद है दोगा तीसरा एंड बापरे बाप का प्रीमियर मैंने नागपुर में किया था और उसके लिए श्री नितिन गडकरी साहब आए थे एज अ चीफ गेस्ट. एंड तभी आपके वहां पर सत्यपाल सिंह थे कमिश्नर ऑफ पुलिस, वो भी आए थे मेरे ओपनिंग के शो में. एंड तभी आपके यहाँ पर मेरे ख्याल से लक्ष्मी थिएटर है, सिंगल स्क्रीन थिएटर का नाम लक्ष्मी है. और ऐसे बोला जाता था कि लक्ष्मी थिएटर के बाहर कितने साइकिलें लगी है और कितनी स्कूटरें लगी है उस पर से वो फिल्म हिट जा रही है कि नहीं वो देखा जाता है. सो वो एक बहुत मतलब इट्स अ थ्रिलिंग एक्सपीरियंस. अगर आप फिल्मों में आते हो तो अखा टाइम आपकी आंखें बिजनेस पर नहीं होनी चाहिए. यू शुड एंजॉय ईच एंड एवरी मोमेंट ऑफ द प्रोसेस ऑफ मेकिंग द फिल्म. आपको उसमें मतलब पूरी तरीके से ढल जाना होता है. व्हेन आई एम मेकिंग अ फिल्म मुझे कुछ याद नहीं रहता. मुझे अपनी मैं अपनी भूख भूल जाती हूँ, प्यास भूल जाती हूँ.
तो ये जब भी आदमी उसमें होता है तो वन हैज टू फॉरगेट एवरीथिंग एंड हैज टू थ्रो हिमसेल्फ अवे इन व्हाटएवर वर्क यू आर डूइंग. सो नाउ कमिंग बैक टू दिस एरा, अभी जो ये कोविड का जो अपने पर सब पर ये हादसा टूट पड़ा है, सो इट्स लाइक अ बिग थिंग विच वी हैव नेवर इमेजिन इन आवर लाइफ. अभी ये है कि पोस्ट कोविड सेशन में लोग कितने बाहर निकलते हैं. सबसे पहले तो आप कितनी भी एडवर्टाइजमेंट करो, मैंने अभी क्या बताया कि भाई एडवर्टाइजमेंट करनी चाहिए, लेकिन आज की तारीख में आप कितनी भी एडवर्टाइजमेंट करो तो भी जहां पर आदमी को जान का खतरा लगता है वहां पर आदमी कितना जाएगा. इसमें एक और एक बात हो गई कि जैसे मैंने पहले के जमाने की बात की जहां पर टेंट, थोड़ा मेरा आंसर लंबा हो रहा है बट इट हैज टू बी, जैसे पहले मैंने कहा टेंट थिएटर्स होते थे, फिर बाद में सिंगल स्क्रीन थिएटर्स आ गए, उसके बाद में मल्टीप्लेक्सेस आ गए, तो अब जाके जमाना कौन सा है, मल्टीप्लेक्स का है, और उसके भी आगे जाके आज का जमाना जो है वो OTT प्लेटफॉर्म का आ गया है. तो आपको यू कैन गेट द फिल्म्स इन वन जस्ट वन क्लिक. तो अब जाके ये भी एक बहुत बड़ा कॉम्पिटिशन आपके सामने है. अनदर थिंग इज दैट कि जैसे मैंने कहा कि इन टेलीविजन, मैंने वो भी इरा देखा है 1972 में अपने यहाँ पर मुंबई में, मतलब इन महाराष्ट्र भी स्टार्टेड द टेलीविजन. पहले कुछ पलों के लिए, कुछ घंटों के लिए होता था टेलीविजन, बट उसके बाद से टेलीविजन भी कलर हो गया. उसके बाद में टेलीविजन में भी बहुत सारे चैनल्स आ गए, जैसे पहले ZTV आया था, उसके बाद में ETV आया था, इवन वी गॉट अवर चैनल्स मी मराठी. सो अधिकारी का जो चैनल आया था वो पूरा मैंने उसको एस्टैब्लिश किया था एंड आई हैव कंसीव्ड एंड डायरेक्टेड ऑल द 13 प्रोग्राम्स व्हाट वी गॉट. उसमें से मेरे काफी सारे प्रोग्राम्स मेजर हिट हो गए, जैसे मेरा टॉक शो था दिल खुलास, वो मेजर हिट हुआ था. दरलत जावते सोडल तो पड़ते, वो मेरी सीरियल मेजर हिट हो गई थी. मोगरा फुलेला वॉज माई मैगजीन प्रोग्राम विच आई यूज्ड टू गेट इट इन द मॉर्निंग एंड इट वॉज अ मेजर हिट शो. वी हैव गॉट मेनी अवार्ड्स फॉर दैट शो एंड इवन आई हैव गॉट एम्पल ऑफ अवार्ड्स लाइक Sanjay, you have come to my place and you have seen all the whole wall with the awards. So forget about that. But now the competition. I'm talking about the competition. So competition अभी फिल्मों के लिए किस-किस चीजों से है? तो टेलीविजन से है, अभी तो OTT प्लेटफॉर्म आ गया उससे है, और अब जाके तो सोशल मीडिया हैज बिकम सो पावरफुल. सी राइट नाउ यू आर सिटिंग इन नागपुर, आई एम सिटिंग इन मुंबई एंड वी आर टॉकिंग टू ईच अदर एंड नाउ मिलियंस ऑफ पीपल दे आर वॉचिंग अस. सो टेक्नोलॉजी की एक मतलब बहुत ही खूबसूरत बात है ये कि इस तरीके से हम वर्चुअली अपने आप को मतलब प्रेजेंट कर सकते हैं, अपने ख्याल जो है वो लोगों तक पहुंचा सकते हैं. एक बात मैं कहूँ आपको, आई हैड गॉन टू इजिप्ट एंड मैं नाइल क्रूज पे थी एंड आई वॉज ऑन माई बेड एंड तभी मैंने मोबाइल लगाया, और वो भी अब्रॉड किसी को लगाया था, फिर मैंने मुंबई में भी लगाया एंड आई वॉज रियली शॉक्ड कि मैंने बोला ये कहाँ से कैसे पॉसिबल हो गया यार. हैट्स ऑफ टू कि मतलब हम लोग कहीं पर भी होते हैं तो भी वी आर कनेक्टेड, विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आज की तारीख में हमें मतलब जैसे कोविड, अगर मानो अपने पास मोबाइल भी नहीं होता, अपने पास टीवी भी नहीं होता, हम लोग क्या करते थे, मेरे को वो समझ में नहीं आ रहा है. हाउ वी वुड हैव पास्ड अवर टाइम. सो अभी का जो जमाना है वो इसका ये सब सारा जमाना है. कोविड के लिए मैं बोलूं तो नोबडी नोज कि भाई कब जाएगा ये. अभी कल ही मोदी जी की विजिट हो गई है सीरम इंस्टीट्यूट में, तो अब हमें एक आशा दिख रही है कि भी कुछ ना कुछ निकल आएगा. जब तक उस पर वैक्सीन नहीं आता है तब तक इतना सारा अपना मिलियंस एंड मिलियंस लोगों का अपना देश है, इसमें हम लोग कैसे मतलब कर पाने वाले हैं. अगर वो लोग ऐसे सिनेमा हॉल वाले वो करने वाले हैं कि भाई एक टिकट एक दो, समझो मैं गई दो लोगों के साथ तो मेरी बाजू की और ये बाजू की सीट छोड़ के फिर आगे की टिकट देने वाले हैं, क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं, पता नहीं. आई कैन जस्ट टेल यू वन दिस थिंग, मिस्टर चापड़कर है, अरविंद चापड़कर, जिनकी सिनेमा की चेन ऑफ थिएटर्स ही ओन्स, आपको पता होगा पुणे में सिटी प्राइड करके उनकी चेन्स है, और उनके कम से कम 32 थिएटर्स है, 32 थिएटर्स ही ओन्स एंड आई एम इन कनेक्शन विद हिम एंड आई जस्ट आस्क्ड हिम कि चापड़कर साहब अभी क्या चल रहा है आपका, क्या होने वाला है, आपको क्या लग रहा है. तो बोले हमारा तो कुछ निकल ही नहीं रहा है, बिकॉज सी अभी समझो कल को उठ के मैं थिएटर ओनर हूँ तो मेरे को ये भी देखना पड़ता है कि इतने महीनों से मेरा थिएटर बंद है, आज इतने महीनों से अपना कबर्ड बंद है, उसको खोलते हैं तो उसमें भी एक छोटी सी हल्की सी बदबू आने लग गई है. वी हैव टू पुट द एयर फ्रेशनर फॉर अवर कबर्ड्स के लिए भी एयर फ्रेशनर मारने की जरूरत आ गई. तो आप ये सोचो कि इतना बड़ा थिएटर, मल्टीप्लेक्सेस जिनके हैं इतने, वो कैसे उसको ये करते होंगे. मेंटेन करना भी एक बहुत भारी चीज होती है, तो इसको किस तरीके से अब वो लेके आने वाले हैं
वो एक वही जाने। अच्छा एक एक चीज मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि मुंबई की बरसात क्या होती है वो आपने देखा है, संजय आपने तो उसका एक्सपीरियंस भी लिया होगा। इट्स लाइक द पोरिंग वाटर। दामोदर थिएटर जो है वो तो पूरा आपने देखा होगा, इट हैज सर्कुलेटेड इन द मीडिया। दामोदर थिएटर जो है वो तो पूरा पानी के नीचे गया हुआ था, तो अभी इसको किस तरीके से वापस सब रीमैपिंग उसका करना पड़ेगा, सब रिपेयर्स होंगे, सब कुछ होगा, अब आगे जाके इसको किस तरीके से लेके आने वाले हैं वो एक भगवान ही जाने। Yeah, nice. You have given a very nice journey of post-COVID and pre-COVID now. One more question that comes in my mind is post-COVID, or we can say now this era is going to be post-COVID, a new normal that you say. So how is Marathi film industry going to take precautions while shooting and these things which have already must have started in a slow pace but already must have started? This was one question, and just linked to that was obviously everybody has taken a financial hit. So is Marathi industry looking at say Maharashtra government for some bailout package kind of a thing, which will, you know, mobilize their work and things will go faster? First, I'll tell you what Maharashtra government does. Ek zamana tha jab hi tax rebate milta tha, matlab whatever tax has been collected with the entertainment, to wo jo tax tha वो प्रोड्यूसर को टैक्स रिबेट के इसमें उसको मिल जाता था। उसके बाद से गवर्नमेंट ने एक सब्सिडी की उनकी योजना आ गई, जिसकी वजह से कि अभी आपको रेटिंग दिया जाता है आपकी फिल्मों को। इफ योर फिल्म इज ए प्लस ए कैटेगरी, बी प्लस बी कैटेगरी, वहां तक आ गया है और वहां तक आपको कुछ अमाउंट उसकी सब्सिडी मिल जाती है। दैट्स द ओनली थिंग व्हाट यू गेट फ्रॉम द गवर्नमेंट। रेस्ट ऑल द थिंग्स आपको कोई गवर्नमेंट से बाकी और कुछ मिलता नहीं है। फिल्म सिटी जो है उसमें मराठी फिल्मों के लिए जो रेट्स लगते हैं हिंदी के लिए, उसे कम सब्सिडाइज रेट में आपको फिल्म सिटी में शूटिंग करने को मिलता है। दैट्स द ओनली थिंग व्हाट यू गेट फ्रॉम द गवर्नमेंट। अब रहा मुद्दा, सेकंड मुद्दा ये है कि मराठी फिल्मों की हम लोग बात करें तो मैं दो दो चीजों की बात करना चाहूंगी, एक मराठी फिल्म है और मराठी सीरियल। मराठी सीरियलों में क्या होता है, अभी नाउ पीपल हैव कट डाउन इन देयर स्टाफ। अभी स्टाफ में कौन कौन आते हैं, इट्स नॉट ओनली जस्ट द आर्टिस्ट, आर्टिस्ट आते हैं, मेकअप मैन आते हैं, उसके बाद में हेयर ड्रेसर्स आते हैं, उसके बाद में लाइट मैन आते हैं, उसके बाद में कैमरा मैन आता है, उसके बाद में साउंड वाला आता है, हर एक का अपना अपना एक एक दो दो असिस्टेंट्स होते हैं। तो आप कितना भी कट डाउन करो तो भी 20-25 लोगों का यूनिट तो कहीं नहीं गया। और आप अगर हिंदी फिल्मों की बात करो तो वहां पर 100 लोगों का तो यूनिट लगता है। यहाँ तक कि पहले पहले तो मेरी फिल्मों में 8-10 जस्ट स्पॉट बॉयज हुआ करते थे, अभी इतने में नहीं रख सकती क्योंकि सबको यूनिट को चाय देना ही होती है, खाना देना होता है। सो इन शॉर्ट देखने जाओ, अभी आप सलमान स्टारर वगैरह वैसी फिल्में देखो तो 100 लोगों का उनका यूनिट चलता है। देन व्हेन यू गो आउट ऑफ इंडिया या आउट ऑफ बॉम्बे तो उसके चार्जेस उनके भी अलग हो जाते हैं, सब कुछ होता वो होता है। अब ये है कि इतने सारे क्रू को आप कैसे संभालोगे, आपके पास है क्या अभी फिलहाल, आपके पास क्या है? तो नो वैक्सीन, वी हैव गॉट जस्ट द मास्क, वी हैव गॉट जस्ट द, आप हैंड ग्लोव्स पहन सकते हो, आप सोशल डिस्टेंसिंग रख सकते हो। इसमें सोशल डिस्टेंसिंग रखना जो है विच इज नॉट दैट पॉसिबल अभी के सिनारियो में, अगर आप कोई भी चीज करने जाते हो तो सोशल डिस्टेंसिंग के मेरे को तो लगता है कि उधर तो कुछ होने वाला है नहीं। सो सीरियल में जो है उन्होंने कट डाउन इन द यूनिट किया हुआ है और वो लोग एज फार एज पॉसिबल जितना हो सकता है उनसे उतना सब कुछ प्रिकॉशंस लेने की कोशिश करें और शूटिंग हैव स्टार्टेड। कपल ऑफ मराठी फिल्म्स हैव स्टार्टेड, बट उसमें भी ये हो रहा है कि लोग बड़े कॉशियसली कर रहे हैं और ये सब करते करते कहीं ना किसी को तो एक हाथ दूसरे को कोरोना लग रहा है। और अभी एक्चुअली हम लोग सेकंड फेज में आ गए। इट्स अ वेरी सैड थिंग दैट इन दिवाली पीपल हैव मूव्ड आउट लाइक एनीथिंग, कि मतलब अभी चलो कोरोना भाग गया, अभी तो कुछ है नहीं, इस तरीके से लोग बाहर निकले, लोगों ने खरीदारी शुरू की, लोगों ने बहुत कुछ चीजें की। सो बिकॉज ऑफ दैट वी हैव लैंडेड अप, उसका रिजल्ट आ गया कि वी हैव लैंडेड अप इनटू द सेकंड फेज ऑफ कोरोना। सो अभी आप अगर मेरे को पूछोगे पर्सनली तो मैं अभी फिलहाल तो फिल्म नहीं बनाना चाहूंगी। फिल्म तभी बनाऊंगी जब ये सब क्लियर हो जाएगा, जब मेरे को मार्केट अच्छी से नजर आ जाएगी तभी आई कैन गो फॉर इट। सीरियल का है तो सीरियल वन हैज टू गो फॉर इट, डू फॉर इट। सीरियल मेरे को मिलती है तो मैं भी बनाऊंगी,
मैं क्यों ना बनाऊ, मुझे भी पैसे कमाने हैं, मैं भी बैठी हूँ एक साल से घर पे, तो वो सब मैं भी करूंगी. एंड एट दैट टाइम आई विल सी टू इट दैट हर किसी को किस तरीके से प्रिकॉशन लेनी चाहिए. बट जैसे मैंने पहले ही बताया कि भाई फिल्म का जो यूनिट होता है वो छोटा नहीं होता. सीरियल का यूनिट जो है उसको आप थोड़े लेवल तक तो कंट्रोल में रख सकते हो. तो फिल्मों का तो मुझे नहीं लगता है कि बड़ी फिल्में तो अभी लॉन्च नहीं होगी. एंड छोटी छोटी फिल्में अगर कोई करना चाहता है गोइंग इन इंटीरियर, जैसे गोवा में नहीं था कोरोना, अभी मैं पवना जाके आई, आई टोल्ड यू जस्ट 2 days back, तो पवना में हम लोग गए, वहां पर हम लोगों ने मास्क पहना, तो वहां के लोग बोलने लगे अरे मास्क क्यों पहन रहे हो आप, यहाँ पर कोई कोरोना नहीं है. तो मैंने बोला चलो एटलीस्ट अच्छे से सांस तो ले सके. सो बट इट सीम्स लिटिल डिफिकल्ट इन शॉर्ट. ग्रेट. another very interesting question that a lot of people have in their mind is one of the most important another small industry is Marathi Natak. Rather, we should call it, you know, the dramas that are played. Now, it is enjoyed and loved by many people, and obviously it is live or in theater. So, is there any plan, do you feel that Marathi Natak should become online, sell tickets online, or something like that, which will start the Marathi Natak? Because that is another stream wherein people are very, very close to it. So what do you feel about Marathi Natak? Marathi Natak ka mereko nahi lagta hai ki online kuch ho sakta hai, because if someone records it, to chala gaya na uska USP to pura chala gaya na. Uska ye hai ki aap live jaake dekho, aap usko mehsoos karo, unki saanse aap mehsoos karte ho. If you go to the Prithvi Theater, what if aap samne wala jo insaan hai, jo performer hai, वो जब भी अपनी सांस लेता है उसकी दिल की धड़कनों को, उसकी दिल की धड़कनें भी आपके आपके माइंड को, आपके दिल को छू सकती है. सो इट इज लाइक दैट, लाइक यू नो. एंड ड्रामा का बेस ही ये है कि आप उनको लाइव परफॉर्म करते हुए देखो, तो वो ही नहीं रहा तो फिर वो और फिल्म उसमें क्या फर्क रहा? फिर ऑनलाइन अगर आप देखना चाहते हो तो ड्रामा में और पिक्चर में क्या फर्क रहा? वही तो सेम ही हो गया. तो आई डोंट थिंक सो दैट अभी, लेट्स सी अभी क्या करते हैं लोग, लेकिन मुझे तो नहीं लगता है, बिकॉज अदरवाइज ड्रामा का पर्पज ही खत्म हो जाएगा. ड्रामा तो मेरे को लगता है बहुत लेट शुरू हो जाएगा. फिल्में फिर भी शुरू हो गई है, कुछ कुछ लोग फिल्में शुरू भी कर रहे हैं, करने को ले भी है. इन द मीन टाइम व्हाट वी हैव डन दैट आई हैव जस्ट मैंने मेरी तरीके से, एज यू सेड अर्लियर, मैं लिखती भी हूँ. So I've started writing and I've written a couple of columns in one or two newspapers. And wo maine likhna shuru kar diya. Then I've started writing one book. I've already written one book and I will show you that book. So it's in English. It is called as Outlaws of Attraction in English. And in Marathi, it is Ti To Ani Akarshan. So these two books are there, which are available on Amazon, and they are available on Book Ganga also. एंड इसका ओपनिंग मैं करने वाली थी ऑन 5th of March, सब मेरा तय भी हो गया था, थोड़े से किसी कारणवश को थोड़ा आगे चला गया 22 मार्च को, एंड तभी लॉकडाउन लग गया. सो ये ऐसे ही रह गया. तो नो प्रॉब्लम्स, हमें जो अभी क्या करना है, हमें अच्छी अच्छी कहानियां ढूंढ के सब प्रॉपर प्रिपरेशन करके रखने का है. अब जब कोरोना हटेगा हम कोरोना का बाय बाय बोल के इमिडिएटली काम पे लग जाएंगे. ग्रेट. वन मोर थिंग, यू नो, व्हिच लॉट ऑफ व्यूअर्स हु मस्ट बी वाचिंग यू, I am also wondering on that. I want to know a lot about it. I want to ask you, Damini, this was one serial which is, I think, 1500 episodes, the longest serial, the most watched serial, the awarded serial of Doordarshan. Yeah. I want to know ki, what was your role, because you are recognized as the person from Damini or the Damini, and people know less about it because the new generation at least does not know. So I would like you to highlight what exactly was Damini and what was your role in it. This is a little bit away from COVID, but this is an interesting question that I have, many people have asked me to ask you. Okay. सबसे पहले तो दामिनी का मतलब है बिजली. तो बिजली जब कड़कती है तब कड़कती है, तो मैं भी उस वक्त कड़क गई एकदम. अच्छा. एक ये था कि I was an actress before my marriage, and after marriage, as usual, the male chauvinist people, my husband is also like that. And so that's why he never wanted me to come in front of camera. So I said that, but I never wanted to leave my line. So I said that whatever I will do work, so it will be about this, concerned with this line only. And I decided to go behind the camera.
And then I have learned direction. I have learned my direction from Gautam Adhikari. Gautam Adhikari has been a great legendary director of so many serials and so many films. So I used to go, we used to have our own videos edit setup. And I used to go there and watch all the shots which has been taken by him. Wo tape ko rewind kar karke paanch paanch chhe chhe baar. I have learned how to rewind and that table ke sare buttons wagera main seekh gayi. Aur wo main karti thi. Din mein kam se kam main 4-4, 5-5 ghante baith kar wo sab kiya karti thi. When my son used to go in nursery. Ab main ek maa ban chuki thi tab tak because meri shaadi ho gayi in 1989. I got my son in 1990. And Badamini has come 1995. So, ये जो 5 साल थे, उसमें मैंने ये सब सीखने का भी काम किया. At the same time, मुझे एक ये था कि बच्चा कहता नहीं है तुमको कि मुझे पैदा करो. हमें चाहिए होता है बच्चा, इसलिए हम बच्चा पैदा करते हैं. So, it's our own responsibility to look after the child. So, मैं ये सोचती थी जब तक मेरा बच्चा उतना बड़ा नहीं होता है कि वो खुद ना कह सके कि मुझे भूख लगी है, मुझे खाना दे दो. तब तक कोई भी आया या कोई भी नैनी रखो, उसका कोई फायदा नहीं है. तो मैं आई हैव मतलब लुक्ड आफ्टर माय चाइल्ड सिंगल हैंडेडली एंड आई एम वेरी प्राउड ऑफ दैट. एंड उसके बाद से मैंने ये देख लिया. अब दामिनी में भी एक ऐसे हो गया था कि मेरी कहीं तकदीर में ये लिखा हुआ था लगता है. बिकॉज दामिनी वॉज अर्लियर जस्ट अ 13 एपिसोड सीरियल. थर्टीन एपिसोड की ऑल ऑफ सडन आई जस्ट डोंट नो हाउ कम एंड व्हाट हैज हैपेंड एंड हाउ मुंबई दूरदर्शन हैज फेल्ट दैट लेट्स मेक इट एज अ फुल फ्लेज्ड डेली सोप. और वो अचानक से एक दिन डेली सोप बन के हमारे सामने आ गई. एंड उसके बाद से हमने डबल यूनिट लगा के फुल डे नाइट शूटिंग की है. मैंने तो 24 आवर्स शूटिंग किया. मतलब सुबह से मैं घर से निकली, पूरे दिन भर शूटिंग किया, पूरी रात भर शूटिंग किया. दूसरे दिन का उगता सूरज देख के मैंने अपने गाड़ी में कदम रखा है. सो आई वर्क्ड हार्ड फॉर ऑल दीज थिंग्स. एंड दामिनी हैज रियली चेंज माय मतलब इट वॉज माई टर्निंग पॉइंट यू कैन से. मेरी डेस्टिनी का पूरा टर्निंग पॉइंट दामिनी था. एंड देन देयर वॉज नो लुकिंग बैक फॉर मी. Great. It has, by the way, as you said, it has completed 1500 episodes and it was the very first Marathi daily soap. And another thing is that ki Mumbai Doordarshan par bhi ye pehli baar ho gaya tha and it had run for 8 years consecutively. One more thing, Promax Gold Award. Yeah. This, I think Mi Marathi won this Promax Gold Award. Yeah. And yeah. I suppose Mi Marathi's title song, Mi Marathi, yeah, was also yeah. one of the biggest hit. I think Times of India also had appreciated it. So I want to know about this. This award came to your credit. First of all, I'm really thankful to Times of India people. Gauri was there, Gauri Edwankar, and she has been of great help to me. And for the first time, Times people have taken the CD of any Marathi song. And all the singers have participated into that, right from Kavita Krishnamurti, right from Suresh Wadkar. Every person was there. And they Vaishali was, of course, there. So you know that she is my meri ghar ki hai wo. So all of them were there and all the artists, everybody has cooperated. And pata nahi main abhi kaise sing karungi, but just to remind you, it was like, Me Marathi. So it was, and it became a major hit song. At channel song, ये concept मैंने launch किया सबसे पहले. अभी तक किसी ने channel song launch नहीं किया था. क्योंकि तभी Zee TV इतना popular था कि मैंने बोला इसकी टक्कर में अगर मुझे आना है तो सबसे पहले मेरे को कोई एक ऐसा गाना बनाना चाहिए जो कि छोटे बच्चे से लेकर बूढ़े के भी जुबान पर आ जाए. And this has helped me a lot, like Mi Marathi. And of course, Adhikari brothers have given me full cooperation in that. And हमने हर जगह पर जा जा के उसकी shooting की थी, बहुत सारे artistsों को लेकर के. And that was a major thing. Coming back to the Promix Award, Gold Promix Award we got amongst all the channels. It's not only Marathi; it's amongst all the Hindi, Kannada, and whatever, all the regional and all the Hindi channels we got it. अब वो क्यों मिला, कैसे मिला? क्योंकि मैंने मेरे दिमाग में एक मैंने ये सोच के रखा था कि अगर इफ आई एम गेटिंग माय चैनल विच नेम मी मराठी, सो इसमें मराठी जो हमारी ट्रेडिशन है, जो हमारे वैल्यूज है, जो हमारी संत परंपरा है, छत्रपति शिवाजी महाराज है, उनका सबका यहाँ पर आना बहुत जरूरी है. हमारे यहाँ पर सह्याद्री है, हमारे यहाँ पर गंगा जमुना है, हमारे यहाँ पर हर एक नदी है. इसका वी मस्ट बी थैंकफुल टू देम.
हमारे जो पर्वत हैं, हमारी जो परंपराएं हैं, हमारी जो चीजें हैं, उनको वी शुड बी थैंकफुल. सो इट्स अ थैंक्स गिविंग सॉन्ग टाइप. वो हमने एक आईडी बनाया था, इट वाज ऑफ सम 30 सेकंडर और 40 सेकंडर समथिंग. और मैंने उसको इतना कलरफुल रखा था बिकॉज हमारी पैठणी, महाराष्ट्र की पैठणी जो है विच इज वेरी पॉपुलर, और हमें नथ जो है, नथ है, पैठणी है, हमारे जो बिगुल बजते हैं टू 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 करके, वो जो बिगुल बजते हैं. सो सी वी मस्ट बी, वी शुड बी प्राउड ऑफ ऑल दिस थिंग. हमें हमारी ट्रेडिशन के ऊपर हमें गर्व होना चाहिए. तो इसलिए हम करते कहते हैं गर्व से कहो कि हम हिंदू है, गर्व से कहो हम मराठी है. सो ये हमें अपने हर एक कला में भी हमें पेश करना चाहिए. सो दैट वॉज माई थॉट बिहाइंड इट. और उसके लिए मुझे वो प्रॉमिक्स गोल्ड अवार्ड मिला, जिसमें हमें ये सब सारे ट्रेडिशंस दिखाई दी. हमारे यहाँ पर दिवाली में रंगोली डाली जाती है, हमारे यहाँ पर तुलसी की पूजा की जाती है, हमारे यहाँ पर ये जो सारी एक एक हमारे कस्टम्स है विच आर वेरी इम्पोर्टेंट, और उसको बहुत अप्रिशिएट किया गया उसको. और मैंने कहा कि बस आप अगर दिखाना चाहते हो तो ये दिखाओ, ये ना दिखाओ कि भाई आजकल के 2D 3D इसके जो भी कुछ आप इसमें करते हो, इन वन क्लिक यू गेट दिस टर्न, उसको पेज की तरह टर्न करो, ये करो, अपसाइड डाउन करो, ये करो, वो करो. सी दीज आर कॉल्ड द गिमिक्स, बट व्हाट यू गिव, कंटेंट क्या है, उसको गिमिक्स से भी ज्यादा इम्पोर्टेंट है कंटेंट. और आप कंटेंट को वैल्यू दे दो तो उसका अप्रिसिएशन हो जाएगा, एंड दैट्स हाउ वी गॉट द गोल्ड प्रॉमिस अवार्ड. ग्रेट. One more question, which you have been a producer, an actor, an anchor, a newsreader, a writer, everything. But you have written a lot of books, and the book that you showed us just now, this is the latest book that you have already published. And plus, I also know that you are a content writer. You write small articles in Punjabi and Pune Nagari, or Maharashtra Times. So we want to know something about that. What kind of one pages, which are very motivational. What are those write-ups that you? मैं एक आपको one pager, मैंने एक बहुत छोटा सा लिखा हुआ है. Ever since I have studied in Marathi medium, so मेरे दिमाग में मराठी बहुत ज़्यादा मेरी तेज है और मैं उसमें fluently लिख सकती हूँ. तो मैं एक one pager आपको सुनाती हूँ. जिसका title है Keep Smiling. Keep Smiling English word है, लेकिन मराठी में चलता है हमें. तो it's Keep Smiling. Keep Smiling. Okay. आताच लॉकडाऊन पिरियड मध्ये मी मध्येच एकदा आरशात पाहिलं, तर मला दोन गालांच्या कोपरात नाकाच्या जवळ एक लाईन दिसली. ती आपोआपच आलेली होती. सध्या तोंडावरती पावडर मेकअप नसल्याने त्या लाईन्स एकदम स्पष्ट दिसत होत्या. मी हबकलेच, मला लाफिंग लाईन्स आल्या. माझ्यापेक्षा अनिल कपूर 4-5 वर्षांनी मोठा असून सुद्धा त्याला लाफिंग लाईन्स यायला वेळ लागणार होता, मग मलाच आत्ताच का आल्या. अनेक वेळा वेडेवाकडे चेहरे करून पाहिले, त्या लाईन्स जातायत का याच्याकडे, पण नाही, त्या आपल्या जागी ढिम्म होत्या. मी माझ्या मैत्रिणींचा सल्ला घेण्याचा प्रयत्न केला. त्या म्हणाल्या, अगं यू आर एजिंग बेबी, आता हे सगळं येणारच ना. मग मला माझ्या एका मॉडर्न मैत्रिणीने थ्रेडिंग करून फेसलिफ्ट करायचा सल्ला दिला. या दोन्ही ट्रीटमेंट खूप महाग होत्या. मग आता काय करायचं हा प्रश्न माझ्या समोर असताना अचानक टेलिफोनची बेल वाजली आणि मी हसून समोरच्याचं स्वागत हॅलो असं केलं. तर काय अहो आश्चर्य, त्या दोन्ही लाफिंग लाईन्स माझ्या हसण्यात गायब झाल्या. ज्याच्यासाठी मी एवढे पैसे आणि एवढा मनस्ताप घेतला, त्या लाईन्स मी स्माइल केल्यावरती गेल्या. बघितलं ना, प्रॉब्लेम कडे हसून बघा, प्रॉब्लेम आपोआप पळून जाईल. सो कीप स्माइलिंग. एक्सलेंट, एक्सलेंट. कॅन वी हियर वन मोर स्मॉल? ओ या, व्हाय नॉट. इट इज व्हेरी एक्साइटिंग. या, थैंक यू सो मच. इट इज अबाउट, जब भी हमारे बालों में से एक सफेद बाल हमें दिखता है तो हमारी जो एक मानसिक स्थिति होती है वो डावाडोल हो जाती है. सो उसके ऊपर एक लिखा है मैंने, पांढरा केस मीन सफेद बाल. तो माझ्या ओळखीचा होता, खरं तर मित्रच होता म्हणा ना. तो एका सिरियल मध्ये मध्यवर्ती भूमिकेत होता. ही चंदेरी दुनियाची लाईनच अशी आहे ना की सतत तुम्हाला टिपटॉप आणि फ्रेश दिसत राहावं लागतं. त्यातून नितीनला स्वतःबद्दल खूपच अभिमान होता, कारण आपण कसे उंच, गोरेपान, नाकेले, दिसायला सुंदर, म्हणजे कुणीही मुलगी आपल्यावरती आपणहून नक्कीच भाळणार. नितीन दिसायचाही आपल्या खऱ्या वयापेक्षा लहान, आणि म्हणूनच या सर्वाचा त्याला खूप अभिमान होता. तसा तो 35 होता. एक दिवस केस विंचरून भांग पाडताना त्याला एक पांढरा केस दिसला. झालं, नितीनचा तो दिवसच चक्क काळा कुट्ट गेला. पांढरा केस आणि माझा, अरे काय लावलंय काय, मी फक्त 35 वर्षाचा आहे, चला पाहूया, बाकीचे तर सगळे केस काळेच आहेत ना. तो दुसऱ्या ठिकाणी अजून एक पांढरा केस दिसला.
आता मात्र हद्दच झाली, सरळ उपटून टाकूया केस म्हणजे कटकटच मिटली असा विचार करून त्याने पांढऱ्या केसाला उपटण्यासाठी म्हणून हात घातला तर त्याला आठवण झाली की काल शूटिंग मध्ये गप्पा रंगल्या होत्या तेव्हा कोणीतरी म्हणालं होतं की पांढरा केस उपटू नये, कारण उपटला तर जास्त पांढरे केस येतात. नितीनचा हात जागच्या जागीच थिजला. आता काय करायचं? बर, एका केसाला काळ्या करण्यासाठी कलप लावायचा तरी कसा? ती रात्र तर अपसेट मूड मध्येच गेली. दुसऱ्या दिवशी शूटिंगला गेल्यावरती प्रथम त्याने मेकअप मनला विचारलं, काय रे पांढरा केस आला तर काय करायचं? मेकअप म्हणाला, मेकअप मन म्हणाला, कुठे झालेत पांढरे केस तुमचे सर? अरे म्हणजे माझा नाही रे, पण समजा जर एखादा पांढरा केस झाला तर काय करायचं? मेकअप मन म्हणाला, त्यात काय, एका केसाने काय एवढं दिसून येत नाही, त्यातून तुम्हाला जर काळा करायचाच असेल तर एक काळी पावडर येते ती टाका म्हणजे झालं. खूपच जर झालं तर डाय करायचे आणि पांढऱ्या केसाच्या माणसाचा रोल असाल तर मग काहीच प्रॉब्लेम नाही, मग तर सरळ बिगच लावायचा. आणि साहेब आजकाल तर फॅशनच आहे म्हणजे तरुण मुलींना सुद्धा मॅच्युअर्ड मुलं जास्त आवडतात, काय म्हणतात ना ते सॉल्ट अँड पेपर. तर नितीन त्याचं म्हणणं मन लावून ऐकत होता पण त्याचं मन मानत नव्हतं. असा एकाच पांढऱ्या केसानं अस्वस्थ होणारा नितीन आज माझ्या पुढे संपूर्ण पांढऱ्या केसात उभा होता. अर्थात त्याला पण मध्ये 25 वर्षाचा काळ जावा लागला होता. नितीन आज 60 वर्षाचा झालेला आहे. आजची त्याची मत, अगं जॉर्ज क्लुनी बघ कसला हँडसम दिसतो, हॉलिवूडचा सर्वाधिक श्रीमंत आणि हायएस्ट पेड आर्टिस्ट आहे तो, केसांना डाय वगैरे लावतो का? आणि असं उधारीचं काळे पण केसांना देणं हे सगळं भंपक आहे ग. माणसांनी कसं ऑर्गॅनिक जगावं, सत्य ते सत्य जाणावं. नितीनच्या या बोलण्यावरती मला त्याच्या त्या पांढऱ्या केसाचे धन्यवाद मानावेसे वाटले, कारण आत्ता नितीनला कळलं होतं केस एक वेळ पांढरा झाला तरी चालेल पण मन मात्र हिरवं हवं. प्रत्येकाच्या आयुष्यात असा एक पांढरा केस येतो पण जर तुमचं मन तरुण असेल तर पांढरा केस तुमचं काही सुद्धा बिघडवू शकत नाही. क्या बात आहे, क्या बात आहे, एक्सलेंट एक्सलेंट. आय थिंक पोस्ट कोविड थिंग्स आर गोइंग टू लुक व्हेरी गुड. A lot of things that you have told us and a lot of motivation. At least the listeners must have been real motivated. And I'm sure that this phase will also come out very soon. And हम इससे बाहर निकल आएंगे. हम चाहते हैं कि जल्दी जल्दी वैक्सीन निकले और ये सब बाहर निकले. और एक मेरी रिक्वेस्ट है संजय आपसे, यहाँ मेरा मार्केटिंग मिजाज एक काम हम तुषार रोटे है हमेशा होता है, तो मैं चाहती हूँ आप उसको एक क्वेश्चन पूछे, क्योंकि क्या है कि मेरे से ज्यादा वो आजकल बाहर मार्केट में होता है, सो ही नोज मोर अबाउट द पोस्ट कोविड सिचुएशन, अबाउट मनी पोजिशन. सो आई एम जस्ट इन्वाइटिंग तुषार ओवर हियर. तुषार कम हियर एंड तुषार के साथ आप एक क्वेश्चन शेयर कर लो. या वन सेकेंड. Hello. Hi Tushar, welcome, welcome. Hi, okay. Thank you. There are a lot of discussion that we had with Kanchan ji. I think yes, the main crux that you are on ground zero and you know exactly how Marathi film industry is going to cope up with this COVID epidemic and how we are going to move ahead. So I think you would be the best person to share your experiences on what's happening on ground zero. Yeah, okay, so Sanjay, the thing is, na, it's a very catch-22 situation. Audience says, "Kare nahi picture aani rahe theater mein, hum jaake kya kare?" And the producers are not able to take that risk. Ki agar humne nahi picture dale and audience nahi gayi, to hum kya karenge? So it's a very catch-22 situation. But with some producers taking that risk, many people are now trying to go towards theater. They are like, "We will take all the precautions, but." Movies has to be enjoyed in theaters. That's a culture of India. Movies are the culture of India. We can't deny that. And so slowly the things are changing. People are taking it into their hands to go to theater, and so are the producers, directors, and actors who are taking risk to take this huge investment to theaters. And yes, it's taking place slowly. It will take some time. But I guess by Jan or Feb, it has to be pretty back to normal in theater scenarios. Correct. And you are very positive about it. I suppose it should happen. It should happen. It should happen because people want to enjoy it. They are ready to take precautions. Great, great. Anything else that you want to give a feedback to our audience on post-COVID Marathi industry
Post-COVID, Marathi industry is trying very hard to cope up with it. And I would just say that as much as love you show to the Hindi films or the English films, show that love to Marathi films. Come to theater, watch these films in theater. Try avoiding piracy and watching it on mobiles. It's cultural, it's experience which people enjoy in groups. Come to theater, watch Marathi films, and we will be happy to serve you. Great, great. It was very nice talking to you, Tushar. Thank you so much. And I would thank Anjanji also for giving her feedback. She's there or she's... I will just get her back. Just a second. Great. I must say thank you, Tushar, because he has given us quite a hopeful picture for Marathi cinema, and I hope so that people will go for the cinema again back into it, because the whole of the industry is dependent on it, and so many people, they don't have work and they don't have earned money during all this pandemic period. So I suppose that economic conditions have to get improved. Yeah? Yeah, I think all the best to everybody, and may God bless everybody. Yeah, and I think how 40 minutes are over, and we don't even know that 40 minutes are done. Actually, when you told me, I said 40 minutes, itna time kaise baat kar sakte hain. And see how quickly it went. On behalf of Orange City Literature Festival and Raishwani Group, Kanchanji, I thank you very much for giving your feedback. And I'm sure that the audience must have enjoyed it. And I wanted to tell the audience that all my films have become hit in your city, Orange City, Nagpur. And meri aane wali film mein bhi Nagpur logon ko dekhni hai aur usko hit karni hai. Ji, bilkul, bilkul, madam. Yeah, whenever it is Kanchan Adhikari film, all the people from Nagpur, they have to go to the theater. Yes, so we are looking forward for it. Ye meri ek prem bhari request hai aap sabhi logon ko. Bilkul, bilkul. Thank you so much, Kanchan ji, and looking forward to a lot of films and a lot of books and a lot of articles from you in the times to come. Thank you. Thank you, Sanjay. Thank you, Muskan. And thank you, whole of the team. Yeah, thanks. Thank you. Thank you so much. Yeah. Bye. Yeah. Take care. Okay. Bye. On behalf of Orange City Literature Festival, I would like to thank our speaker, Kanchan Adhikari ma'am, and our moderator, Sanjay Pratap Jog sir, for joining us. I would also like to thank Tushar sir for sharing his views. This session was highly enlightening. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. 20 years of existence. 2 universities. 23 educational institutes. Offering 137 courses. Raishwani Group of Institutions, a vision beyond.